जा रहे हैं। कांच के महल को छोड़ने का मन नहीं कर रहा, लेकिन अब जा रहे हैं, फिर आएंगे। जय श्री कृष्णा। फिर आएंगे दोबारा से। यहाँ से जाने का मन ही नहीं हो रहा। चलो भाई, जा रहे हैं यहाँ से। चेकआउट कर दिया हमने और अब जा रहे हैं हम घर। देखो, जाने का मन तो नहीं कर रहा वृंदावन से, लेकिन जाना पड़ रहा है। चलो। नगरिया कहाँ जा रहा है लड्डू? लड्डू लड्डू क्या देख रहे हो? लड्डू जा रहा है। कैसी आ रही है? अपने को पता नहीं है। पहली बार दिशु वृंदावन के रिक्शे में बैठी है। दिक्षु, और दिक्षु दिक्षु देखियो, ये देखिए इसमें कौन आ रहा है। बारिश आ गई। गाइस, मौसम इतना अच्छा हो रहा है, ये देखो एकदम प्यारा, और हल्की हल्की बूंदें गिरने लग गई बारिश की। जैसे कृष्ण जी ने जन्म लिया था, हल्की हल्की बारिश आई थी ना, वैसे आने लग गई। तो तेज आई थी, वो 7 साल इसी लेते। अच्छा, बिजली कड़के थी, बिजली ने तो पड़े थे। बाकी बिहारी जी के इतने अच्छे दर्शन हुए, इतने किसी ने सोचा ही नहीं था कि ऐसे हो जाएगा। सही है, अपने को पहले भी अच्छे हुए। हाँ, लेकिन इस बार तो आरती का मौका मिल गया था ना। पिछली बार भी तो आरती हुई थी। आरती भी थी जब आप गए थे, तब आरती हो रही थी। किसी ने जिससे कहाँ गए थे गए थे। को मंदिर सारा मंदिर था, इधर थोड़ा उधर। कौन सी है गाड़ी? केरला एक्सप्रेस। दो भी? चल भाग लेते हैं। कितने बजे आ रही है? 15:55। प्लेटफार्म 2 पे जा रहे हैं। मथुरा से दिल्ली तक का रेलवे सफर।
बने उज्जैन चलने उज्जैन कौन सी साइड आएगी? इधर ही है। जी यही है उज्जैन वाली? हाँ? तो भाई तो है कौन सी है बता दो। पाएगी अपनी। ये आ गई हमारी ट्रेन। निशु दिशु स्टेशन। चलो भाई आ गया हमारा नई दिल्ली रेलवे स्टेशन। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन आ चुका है। अब हम उतरेंगे। यहाँ तो आराम से खड़ी होगी ना, आराम से उतरेंगे। ये देखो नई दिल्ली रेलवे स्टेशन आ चुके हैं। अब हम उतर रहे हैं और उतर रहे हैं। निशा भी खड़ी हो गई। सबने उतरने की तैयारी कर ली। मेरा भी एक तैयार है। अभी इनको उतरने से पहले
रेलवे स्टेशन उतर गए। अब मेट्रो के लिए मेट्रो करेंगे या फिर वो लोग कैब बुक करते हैं। चलो क्या चाहिए बाहर जाने का। हाँ बाहर अगर पहाड़गंज जाना तो इधर जाओ, उधर जाओ। जा रहे हैं हम ऊपर, बाहर जाने के लिए ऊपर जाना, वहाँ से कैब करेंगे या मेट्रो में जाएंगे। ये देखो नीचे ट्रेन है। ये देखो यहाँ पे बहुत सारी ट्रेनें रहती हैं। तुगल नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुँच गई। 10 बजे उतरना मैंने। अब हम जा रहे हैं बाहर स्टेशन से, नई दिल्ली स्टेशन से बाहर निकल रहे हैं। वो देखते हैं वो लोग करते हैं या फिर मेट्रो में जाते हैं, देखते हैं क्या करते हैं। और नीचे का सीन ये देखो, नीचे का इतनी दिखा रही लाइनें हैं दिल्ली में, इतनी लाइनें हैं, पता ही नहीं चलता कौन सी लाइन में कौन सी गाड़ी आ रही है। जाएंगे नीचे यहाँ से। क्या हुआ? क्या देख रहे हो? क्या देख रहे हो बेटे? क्या देख रहे हो? क्या देख रहा है सोना बच्चा? सोना बच्चा क्या देख रहा है? सारी ट्रेनें रहती। तुगल नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुँच गई। 10 बजे उतरना मैंने। अब हम जा रहे हैं बाहर स्टेशन से, नई दिल्ली स्टेशन से बाहर निकल रहे हैं। और देखते हैं वो लोग करते हैं या फिर मेट्रो में जाते हैं, देखते हैं क्या करते हैं।